तो आज आ चुके हैं एक गोदरेज कंपनी का सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन को रिपेयर करने, क्योंकि ये मशीन जो है 2 साल से बंद किया हुआ है, मतलब चालू नहीं हो रहा था, इसलिए बंद करके रख दिया। तो कस्टमर बोल रहा है इसको बेच देंगे अगर ठीक ना हो तो उसको पहले खोल के देखेंगे क्या इशू है। कोई मिस्त्री देख के गया, बताया बहुत पुराना हो गया, नहीं बनेगा। तो हम लोग आ चुके हैं बनाने के लिए मशीन को। तो मशीन को देखने के टाइम में पता चल रहा है कि मशीन का एक तार कटा हुआ। देखिए यहाँ पे एक तार जो है, 2 तार कटा हुआ है, मतलब वाश का तार कटा हुआ है, स्पिन का भी शायद तार यहाँ से जाता है तो कटा हुआ है। तो इस तार को जो देखेंगे कहाँ से कटिंग किया गया है, तो इसके लिए जितना भी कनेक्शन है उसको सब देखेंगे। और इससे में क्या है, पानी वो ड्रेन मतलब से हो जा रहा है, तो ये भी देखेंगे, कचरा आया हुआ उसको भी क्लीन करेंगे। तो आप लोग आज चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम टेक्निकल सर्विस को अब बेल आइकन को प्रेस कर देते हैं, जैसे तमाम नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। तो वीडियो शुरू करते हैं और पूरा अब म्यूट रहेगा पूरा। अब देखिए कैसे बनाते हैं मशीन को।
तो यहाँ पर तो वॉशिंग मशीन बन चुका है, अब बगल में ही फ्रिज बनाने का है। थर्मोस्टेट खराब है, मतलब क्या है, ओवर आइस हो रहा है, ऑटो कट नहीं होता है। इसका कारण क्या करेंगे, इसका थर्मोस्टेट को चेंज कर देंगे और नया थर्मोस्टेट लगाएंगे। ये भी बहुत पुराना फ्रिज है, ये गोदरेज कंपनी का सिंगल डोर फ्रिज है। जानते हैं गोदरेज को हमेशा ऊपर में ही थर्मोस्टेट दिया जाता है, पहले वाला फ्रिज में अभी पता नहीं क्या है। तो इसका जो थर्मोस्टेट है उसको चेंज करेंगे और फिर देखेंगे कि क्या है प्रॉब्लम आ रहा है। डोर को भी थोड़ा उठा देंगे, क्योंकि डोर उतर चुका है बहुत सारा, वह सब देके उठा देंगे डोर को, मेन डोर को। तो वीडियो में आप लोग बने रहें।